सपने पूरे करने के लिए समझदार नहीं, पागल बनना पड़ता है। क्योंकि सपने देखने से सफलता नहीं मिलती, उसे पूरा करने के लिए कई रातों तक जागना पड़ता है। कमजोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं, और विजेता तब रुकते हैं जब वो जीत जाते हैं। इत्र से कपड़ों को महकाना कोई बड़ी बात नहीं है। मजा तो तब है जब आपके किरदार से खुशबू आए। जब आप मेहनत करोगे तो जिंदगी में जो चाहोगे वो हासिल कर पाओगे। बस खुद पर विश्वास बनाए रखना। आज अपने ड्रीम्स के पीछे भागो, कल लोग दौड़कर आपके पीछे भागेंगे। मंजर धुंधला हो सकता है, मंजिल नहीं। दौर बुरा हो सकता है,